किसी एक मॉडल के रिंगर साउंड का प्रॉब्लम नहीं है, ये तकरीबन कुछ ज़्यादा मॉडल का सॉन्ग का चलते चलते जो है ना ये वीकनेस हो जाती है, साउंड कम आना शुरू हो जाता है। ठीक है, इसको ओपन करके बॉडी में भी एक जाली लगी होती है, उसको भी डस्ट होती है, डस्ट कंप्लीट हो जाती है जो है ना, इसके सुराख बंद हो जाती है जिसकी वजह से साउंड बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। इसको रिमूव कर दें, वॉश कर दें। और ये स्पीकर के रिंगर के आगे भी होता है ये वाला जाली एक, ठीक है, इसको भी चेंज कर दें तो मसला हल हो जाएगा। ठीक है जी, ये वाली इसमें डस्ट होती है।